साउंड इफ़ेक्ट्स ये एक ऐसी चीज़ है जो आपकी रूखी सूखी वीडियो में भी जान ला देगी। यस गाइस, तो कुछ लोग सोचते होंगे कि क्या नाम है मैं हम साउंड इफ़ेक्ट्स कैसे फाइंड करें, फनी साउंड इफ़ेक्ट्स वगैरह। तो आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को वही बताने वाला हूँ। यस गाइस, आज की इस वाली वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, क्या बताने वाला हूँ बताता हूँ, लेकिन उससे पहले लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे कह रहा हूँ मैं बताने वाला हूँ एक ऐसी वेबसाइट जहाँ से आप लोग जितने भी साउंड इफ़ेक्ट चाहें उतने डाउनलोड कर सकते हो। यस गाइस, तो सबसे पहले मैं कह रहा हूँ वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। यस गाइस, बहुत मेहनत रखती है वीडियो बनाने में और ऐसी चीज़ें फाइंड करने में, तो लाइक कर देना और सब्सक्राइब तो करना मत भूलना। चाहे चप्पल फेंक के मारो, चाहे आप हाथ मारो उस पर, रैप्टा वैप्टा कुछ भी मारो, सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। मुझको नहीं पता भाई साहब। एक सेकंड, ये क्या है? यस गाइस, तो उस वेबसाइट का नाम मैं आप लोगों को बाद में बताऊंगा। आप लोगों को पहले मैं वेबसाइट दिखा देता हूँ। तो गाइस, ये है वो वेबसाइट, और मैं अभी वेबसाइट का नाम नहीं बताऊंगा क्योंकि आप आधी अधूरी वीडियो देख के चले जाओगे। देख सकते हो गाइस, यहाँ पे कितने सारे साउंड इफेक्ट्स हैं, तो आप लोग फनी साउंड इफेक्ट्स सर्च भी कर सकते हो यहाँ पर। और ये देख सकते हो कितने साउंड इफेक्ट्स, पता नहीं लोडिंग क्यों नहीं हो रहा। ये देख सकते हो, मैं आप लोग को ये दिखाता हूँ। ये गाइस, सुनाई दे रहा है क्या? नहीं दे रहा, चलो कोई बात नहीं। अच्छा, और भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट्स हैं यहाँ पर, आप लोग ट्राई जरूर करना। वैसे नाम नहीं बता रहा, तो ट्राई कैसे करोगे, इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि आप आधी अधूरी वीडियो देख के छोड़ जाओगे। इसका यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं, बोन क्रैक वगैरह सब कुछ, रुको गेट आउट, बहुत सारे साउंड इफेक्ट है जिससे आप अपनी वीडियो को इंगेजिंग और फनी बना सकते हो। यस गाइस, बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं इंगेजिंग, फनी, इंटरटेन, जिससे आपकी वीडियो पर बहुत ज़्यादा व्यूज आएंगे। और इस ऐप का नाम है माइंडस्टैंड, मतलब वेबसाइट का नाम है माइंडस्टैंड। यस गाइस, आप लोग देख सकते हो स्पेलिंग MINSTANDS। यस गाइस, और यहाँ पर आ जाएगी टॉप पर वेबसाइट, जाकर चेक जरूर करना। सो गाइस, आज की वाली वीडियो के अंदर इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए बाय बाय, और हाँ, लाइक और सब्सक्राइब करके जाना।